अक्सर हम सोचते हैं या अक्सर हम बातें करते हैं कि एक औरत के लिए एक औरत होना, एक अच्छी माँ, बहन, बेटी, बहू या अच्छी दोस्त होना आसान नहीं होता है। उसकी कई लिमिटेशंस होती हैं, कई रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, उसके कई फ़र्ज़ होते हैं। पर क्या हम अक्सर उतनी ही ईमानदारी से ये सोचने की कोशिश करते हैं कि क्या एक आदमी के लिए एक आदमी होना, एक ईमानदार पिता, एक पति, दोस्त, भाई या बेटा होना आसान होता है? मैंने इस पहलू को जितना सोचने या समझने की कोशिश की है, मैं सिर्फ इतना ही लिख पाई। अपने हाथों ही अपने ख्वाबों को जलाता है वो, एक उम्र से अजीज, दिल के करीब ख्वाहिशों को चुपचाप अपने अंदर ही मार देता है। जाने कैसे कर लेता है वो कि बड़ी चालाकी से रोक लेता है उन बूंदों को आंखों के कोनों से रिसने से, और बोझिल हुई भरी हुई पलकों से भी मुस्कुराता है वो। कभी टटोलो अगर तो जख्म दिल की दीवारों पर उसके भी मिलेंगे तुम्हें। बस बढ़िया है सब, बस बढ़िया है सब, इन अल्फाजों से इश्तिराकी की गर्द हटाओ तो सही, जो चाहकर भी साझा नहीं कर पाता है वो किसी से। दिल के आसपास बेजुबां वो दर्द उसके भी मिलेंगे तुम्हें। हालात उसकी कोई समझे भी तो क्या कि भरने को घर में आबोदाना घर से ही किनारा कर जाता है वो। अंधेरे से डर उसको भी लगता है, कल क्या कैसे करना है कि उधेड़ बुन में उसकी नींदों में भी दिलो दिमाग उसका भी जगता है। भीड़ में गुम होने का, खुद के खोने का, अनजानों का खौफ उसको भी है। मस्त मौला अलहड़ सी एक मौज वो भी है। नए शहर दूर अपनों से उसको जाना नहीं है, घर उसका भी वो ही है, छोड़कर उसको भी जाना पड़ता है। जिम्मेदारी की जो गठरी सिर पर थोपी है उसके, वैसा उसे खुद को बनाना नहीं है। जैसी बातों को अपनों से तो कभी खुद अपने से ही छुपाना उसको भी पड़ता है। उड़ान अपनों के नाम कर अपने ही परों को नीलाम कर जाता है वो। खिलौनों से खेलना उसको भी पसंद था, अपनों की खुशियों में वो भी रजामंद था। पापा की डांट में छुपा प्यार, माँ के हाथ की रोटी, बहन का दुलार, यारों की कैरम की गोटी, ये सब अपना कल बनाने की खातिर आज घर छोड़ते वक्त भी उससे छूटता नहीं है। नाता अपने आंगन से बेटी की तरह ही उसका भी टूटता नहीं है। आंसू उसके भी आते हैं, गम में तो कभी खुशी में हाथ और होंठ उसके भी थरथर आते हैं। मगर फिर भी मैं बेटा हूँ, मैं भाई हूँ, किसी की मांग का सिंदूर हूँ। जैसे तंजो तनबीह का बोझ उठाते उठाते अनजाने ही अपने एहसासों को खामोशी से दरकिनार कर जाता है वो। मिट्टी की वो गुल्लक उसकी भी होती थी, चोट लगे तन पर तो आंखें उसकी भी रोती थी। तन्हाइयों से खौफ उसको भी आता था, बचपन की फोटो देख हौले ही सही मन उसका भी खिलखिलाता था। मैं जिम्मेदार हूँ, मुझे वंश आगे बढ़ाना है, फराइज हैं कई मेरे, मुझे घर चलाना है। विरासत में मिले इन अल्फाजों का बोझ उठाते उठाते थक जाता है वो। सुनो तुम मर्द हो, ताकतवर हो, मजबूत बनो, जैसी बातें सुन सुनकर अपने अंदर के मासूम बच्चे को बाज और हाथ छुड़ाकर कहीं पीछे छोड़ आता है वो। सुनो मुझे ठेस नहीं लगती, मैं गिर नहीं सकता, मेरी सांसें तो मेरे अपनों के नाम है, इन्हीं अकेला छोड़ मैं मर नहीं सकता। ऐसा जाने कैसा भारी भरकम लोहे का बना
बेढंगा सा लबादा ओढ़ाता है वो। नहीं नहीं, कांटों सा वो सख्त नहीं, नहीं कांटों सा वो सख्त नहीं, ना ही पत्थर की कोई मूरत है। अरे एहसास की आंखों से देखो, मर्द भी औरत सा ही खूबसूरत है। वो बात अलग है कि अपनी खूबसूरती को, अपनी मजबूती पर कोई मलाल किए बगैर फना कराता है वो। लाड़ प्यार मौन मनोवत, लाड़ प्यार मौन मनोवत क्यों उसके हिस्से आते नहीं। नाम पहचान एक मुकाम फर्ज जिम्मेदारी क्यों उसके हिस्से से जाते नहीं, पूछना है उसे। वो ख्वाब ही क्यों दुश्मन है उसका, वो ख्वाब ही क्यों दुश्मन है उसका, जो उसका भी घर बार छुड़वाता है। दे सब कुछ देता है वो अपना, दे सब कुछ देता है वो अपना, मगर फिर भी क्यों मजबूत ही बनना है उसे। एक अरसे से पूछना चाहता है वो, मगर फिर भी खुद ही बूझना है उसे। सुनो लड़के रोते नहीं, सुनो लड़के रोते नहीं, चाहे कुछ भी हो जाए अपनी हिम्मत आंसू और सब्र वो खोते नहीं, क्यों पूछना है उसे। बेटे भी बेटियों जैसे अजीज और बराबर होते हैं, काश उन्हें भी ये बताया होता कि बेटियां भी बेटों के बराबर होती हैं। बस करो बहुत हुआ है। देखो तो कितना नेक निहाद है वो शिकायत नहीं करता, ना ही मातम मनाता है अपने नामुकम्मल अरमानों का। फिर से उठ खड़ा होकर किसी अपने का ख्वाब खुद पर लाद कर, अपने जख्मों को मशक्कत के मरहम से भरकर बिना उफ किए फिर से जिंदगी की दौड़ में लग जाता है वो, फिर से जिंदगी की दौड़ में लग जाता है वो। थैंक यू।